أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآل أجمعين، واللعنة الدائمة على أعداء محمد وآل محمد. أما بعد، وفقنا الله وإياكم للعلم والعمل الصالحين إن شاء الله تعالى. اللهم صل على محمد وآل محمد، رب يسر ولا تعسر وتمنى الخير. موضوع گفتگو ہمارا روزے کے احکام رہیں گے، اور وہ شروع کرنے سے پہلے امام زین العابدین علیہ السلام کی ایک حدیث کہ اگر لوگوں کو یہ بات پتہ چل جاتی کہ علم حاصل کرنے میں کتنی فضیلت ہے تو انہیں اپنا بڑے سمندر کو تیر کے کراس بھی کرنا پڑتا، تو وہ یہ کام بھی کر لیتے ہیں. یعنی علم اتنی اہمیت نہ رہتی، کیونکہ پھر وہ بڑی قیمتی چیز کے پیچھے ہیں اور بہت ہی قیمت اور مہنگی چیز کے پیچھے جا رہے ہیں، تو وہ اپنا سب کچھ جو ہے وہ قربان کرتے اس کے لیے. اور قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کا یہ وعدہ بھی موجود ہے کہ جو بندہ ہمارے متعلق کوشش کرتا ہے تو ہم انہی کے لیے جو ہے وہ رستے کھولتے ہیں، اور ہر قسم کے ان کے لیے جو بھی اللہ کا راستہ جسے کہا جاتا ہے وہ ان کے لیے کھلتا ہے. تو انسان کی زندگی میں اگر محنت نہیں ہے، کوشش نہیں ہے، تو وہ کسی مقام پہ جو ہے وہ نہیں پہنچ سکتا. تو انسان سوچ لیتا ہے کہ میں محنت اور کوشش کروں گا، اور بعض اوقات اس کے اوپر جاری رہنا اور اسے کنٹینیو رکھنا یہ مشکل ہو جاتا ہے. تو اس کے لیے ظاہری بات ہے ایک دوسرے کے لیے دعا کرنا اور اپنے لیے اللہ سے دعا مانگنا کہ اللہ ہمت دے کہ ہم بھی جو ہے وہ اس میدان کے اوپر باقی رہیں اور اسی کورس کو کیا ہے مکمل کر سکیں اور علم دین کو حاصل کر سکیں. تو یقیناً جتنے بھی برادران اور قاران یہاں پہ موجود ہیں، نیت ان کی یہی ہے کہ ہم اس لیے یہ علم حاصل کر رہے ہیں تاکہ ہمارے جو درجات ہیں، تاکہ جو ہمارا رتبہ ہے وہ اللہ کی نگاہ میں، محمد والے محمد کی نگاہ میں بڑھ جائے. کیونکہ انسان کے قلب میں اور انسان کے اندر جتنا بھی علم کا اضافہ ہوتا ہے تو اس کا جو رتبہ ہے، اس کی جو انسان کی قیمت ہے، وہ اللہ کے ہاں اور اہل بیت علیہ السلام کے ہاں بڑھ جاتی ہے. اور جتنا علم بڑھتا جائے گا اتنی اس کی عبادت کا جو ثواب ہے، نیک کاموں کا جو ثواب ہے، وہ بھی کیا ہے بڑھتا جائے گا. تو سب سے پہلے جو ہے وہ اسی چیز کا شوق اور آمادگی بہت ضروری ہے کہ ہم جو کورس کرنے جا رہے ہیں تو انشاءاللہ اللہ میں ہمت دے، مجھے بھی اللہ توفیق دے، آپ سب کو بھی توفیق اور ہمت دے کہ ہم اس کو مکمل کر سکیں. روزے کے احکام میں بہت ساری تفصیلی گفتگو ہے اور بہت سارے ابواب بنے ہوئے ہیں، تو انشاءاللہ میری یہ کوشش ہوگی کہ جو اہم ترین جو ابواب ہیں کہ جن کے اندر ایک علمی فائدہ بھی ہے اور پریکٹیکل جو لائف ہے، پریکٹیکل جو حالات ہوتے ہیں ان میں بھی جن کا فائدہ ہو، تو انہیں موارد کو ہم کیا کریں ڈسکس کریں. آج کا یہ جو پہلا درس ہے اس میں ہم فقط روزے کی چار اقسام کو کیا ہے ڈسکس کریں گے. روزہ جس کو عربی میں ہم صوم کہتے ہیں، اس کا جو مطلب ہے وہ واضح ہے ہمارے لیے کہ ہم جو ہے وہ تحریک کرتے ہیں، پھر کھانے پینے سے رک جاتے ہیں، پھر جو ہے وہ مغرب کے ٹائم پہ اپنا روزہ کھول لیتے ہیں. یہ جو ایک روزے کا مفہوم ہے جس کو ہر مسلمان اور ہر مومن جانتا ہے، یہ جو روزہ ہے یہ ہمارے پاس جو ہے وہ فقہ میں چار قسم کا روزہ موجود ہے. پہلا یہی روزہ ہے کہ جسے ہم آپ جانتے ہیں ماہ رمضان مبارک کے روزے کے جو اللہ نے واجب قرار دیے ہیں. تو کچھ اور روزے بھی ہیں کہ جو اللہ نے حرام قرار دیے ہیں، یعنی اگر وہ انسان روزہ رکھے گا تو بجائے اس کے کہ اسے ثواب ملے بلکہ اسے گناہ ملے گا. یعنی یہ ایک ایسی عبادت ہے کہ جو اگر اللہ کی مرضی کے مطابق ہو تو وہ عبادت بن جاتی ہے، اور اللہ اگر اسے منع کر دے اور اللہ کی مرضی کے مطابق نہ ہو تو وہ حرام کام بن جاتا ہے، وہ گناہ بن جاتا ہے. لہذا ہم آج کے اس درس میں جو ہے وہ حرام روزے بھی پڑھیں گے کہ کون سے روزے ایسے ہیں کہ جس کا رکھنا انسان کے اوپر حرام ہوتا ہے، اور واجب روزے ماہ رمضان کے علاوہ واجب روزے کون سے ہیں کہ جو اسلام میں اور دین میں موجود ہیں کہ جو انسان کے اوپر واجب ہو جاتے ہیں اور انسان کو وہ روزے بھی رکھنا ہوتے ہیں. یہ دو کیٹیگری ہوگی، واجب روزے اور حرام روزے. تیسری اور چوتھی قسم ہے کہ جسے ہم کہتے ہیں مستحب روزے اور مکروہ روزے. مستحب اور مکروہ دونوں کا جو ہے وہ مطلب انشاءاللہ واضح ہوگا، میں
मजीद इसकी वजाहत कर देता हूँ। मुस्तहब वो काम होता है कि जिसके करने का अल्लाह ताला ने हुक्म दिया होता है कि ये काम आप करें, लेकिन साथ इस बात की इजाज़त भी दे दी गई होती है कि अगर आप नहीं करेंगे तो आपको गुनाह नहीं होगा। यानी अल्लाह ये कहता है कि ये काम आप करें, आपको सवाब मिलेगा, बहुत आपके दर्जात बुलंद हो जाएंगे, लेकिन अगर आप ये काम नहीं भी करते तो ऐसा नहीं है कि आपको गुनाह मिले, गुनाहगार आप नहीं होंगे। इसको हम क्या कहते हैं, मुस्तहब कहते हैं। इसके मुकाबले में क्या होता है, अपोजिट मकरूह होता है। मकरूह का क्या मतलब है कि इसे रोका गया है, अल्लाह ने कहा है कि ये काम आप ना करें, लेकिन अगर आप कर लेते हैं तो ऐसा नहीं है कि उसके ऊपर आपको गुनाह मिलेगा। तो मुस्तहब में करने का हुक्म होता है और मकरूह में उसे छोड़ने का हुक्म होता है, यानी ना करने का हुक्म होता है। लेकिन दोनों की अगर आप मुखालफत करते हैं तो उसके ऊपर अल्लाह की तरफ से कोई अजाब नहीं होता और किसी किस्म का कोई गुनाह नहीं होता। मुस्तहब रोजे भी हम पढ़ेंगे और फिर मकरूह रोजे हैं उनको भी क्या हम पढ़ेंगे। सबसे पहले आ जाते हैं वाजिब रोजे में। वाजिब रोजे कौन से होते हैं? सबसे पहले यही जो माह रमजान मुबारक के रोजे हैं, ये तो हैं ही से वाजिब, पहली किस्म। दूसरी और तीसरी किस्म हम इसी से क्या रिलेट करते हैं। दूसरी किस्म क्या है कि माह रमजान के रोजे किसी के रह गए तो उन रोजों की जो कजा करना है, ये भी वाजिब रोजों में जाएगा। और इसी तरीके से बाज़ कज़ा की जगह पे साथ साथ कफ़ारा भी आता है। जो इंसान जानबूझ के रोज़ा छोड़ देता है उसके ऊपर कफ़ारा होता है, 60 रोज़े उसे रखना होते हैं, कि जिसकी तफ़सीलात हम बाद में डिस्कस करेंगे। तो हम इसे क्या कहते हैं, कफ़ारा के रोज़े कहते हैं। ये जो कफ़ारा है, एक तो हमने ये पढ़ा हुआ है कि ये माह रमज़ान का जो रोज़ा नहीं रखेंगे तो उसका क्या होगा, ये कफ़ारा हो जाएगा। इसके साथ साथ एक और कफ़ारा भी है कि जब इंसान किसी को कत्ल कर देता है, कोई उसके हाथों से कत्ल हो जाता है, यानी इंसान जानबूझ के उसे कत्ल नहीं करता, तो गलती से क्या है, कोई उसके हाथ से कोई चीज़ गिरी और वो बंदा कत्ल हो गया, तो यहाँ पर भी शरीयत का हुक्म यह है कि वो कफ़ारा में क्या है, 2 माह के उसे रोज़े रखना होते हैं। अगर वो 2 माह के रोज़े मुसलसल नहीं रख सकता तो फिर उसे जो है वो 60 मिस्कीनों को क्या है, 60 गुरबा को खाना खिलाना होता है। और अगर कोई जानबूझ के किसी को कत्ल करता है तो उसके ऊपर तो ये दोनों काम इकट्ठे आ जाते हैं, तो उसे 60 दिन के रोज़े भी रखना होते हैं एक साथ, और साथ जो है वो 60 फकरा को क्या खाना भी खिलाना होता है। और इसका मसलन कत्ल का जो इशू है वो इस तरीके से है कि गलती से जो है वो कत्ल हो जाया करते हैं कुछ, यानी अफराद से। मिसाल के तौर पे एक दफ़ा मैं अमीरुल इस्लाम के घर में बैठा था कि एक इराकी जो है वो शख्स आया, वो कहता है कि शेखना मैं काफ़ी जो है वो परेशान हूँ और मुसलसल जो है वो मेरी टेंशन बाकी है, और इतनी मैं इबादत और नेक काम कर चुका हूँ लेकिन मेरी जो कैफियत है इस शराब की वो ख़त्म नहीं हो रही, तो आप बताएं मेरे ऊपर क्या क्या जिम्मेदारियाँ हैं। हुआ क्या है, कह रहा था कि मैं गाड़ी अपनी जो है वो बैक कर रहा था कि मेरा छोटा बच्चा जो है वो खेल रहा था, तो वो गाड़ी के नीचे आ गया गलती से, मुझे पता नहीं चला, और फिर उधर जो है उसकी जान जो है वो निकल गई। यानी मेरा अपना बच्चा मेरे अपने हाथों से क्या है वो कत्ल हो गया, लेकिन जानबूझ के ऐसा नहीं हुआ। तो इसके बाद जो है वो मैंने बहुत ज़्यादा अल्लाह की बारगाह में इस्तग़फ़ार की, ज़्यारत भी की, अभी भी मैं मौला मीर के हरम में आया हुआ हूँ, तो लेकिन वो दिल को इत्मीनान और सुकून नहीं मिल रहा। तो फिर मेरे ऊपर क्या जिम्मेदारी है? तो अब उसकी जिम्मेदारी में क्या है, यही कफ़ारा है। कफ़ारा क्या मतलब, कि उसे 60 दिन के उसे रोज़े रखने पड़ेंगे, 2 महीने के उसे रोज़े क्या है मुसलसल रखना पड़ेंगे। उसे फिर मैंने बताया कि आपने कफ़ारा अदा कर दिया है, कि जो एक बंदे की जान लेता है तो उसे 60 दिन के रोज़े रखना पड़ते हैं, मैंने क्या वो अदा नहीं किया। मैंने कहा बस अब ये कफ़ारा अदा करें और इंशाल्लाह से दुआ करें तो अल्लाह जो है वो आपके दिल को सुकून अदा करेगा। ये एक मोरद हो सकता है। दूसरा जो हमारे पास है, इसका एक और प्रैक्टिकल मोरद देखने में आता है कि जो बच्चे जो है वो ज़ाया करवा देते हैं, हम एबॉर्शन कहते हैं, बच्चा सिक करवा देना। तो अगर बच्चा जो है वो चाहे 4 महीने से थोड़े का है, वो बगैर किसी शरी वजह के उससे ज़ाया करवा दिया और 4 महीने से ऊपर का भी ज़ाया करवा दिया, तो चाहे वो अभी नुतफ़ा की हालत में हो, अभी वो खून की हालत में हो, लुतफे की हालत में हो, फिर भी ये एक कत्ल कहलाता है। और इस कत्ल के ऊपर भी कफ़ारा होता है कि अगर वो वालदा ने खुद उसे ज़ाया किया है तो वालदा क्या है वो रोज़े रखेगी, 60 जो है वो रोज़े से मुसलसल रखने पड़ेंगे। अगर डॉक्टर ने ऐसा किया है, डॉक्टर ने इसको ज़ाया किया है, तो उसे डॉक्टर को क्या है ये रोज़े रखना पड़ेंगे। यानी जिसके हाथों से वो बच्चा ज़ाया हुआ, वो उसने जानबूझ के उससे ज़ाया किया या गलती से क्या है उससे ज़ाया हो गया, तो यहाँ पे भी क्या आता है,
ये कफारा क्या है उसके ऊपर आता है। तो इसकी मजीद भी क्या है तफसीलात हैं, हम उसमें फिलहाल क्या नहीं जा रहे। तो यानी ये जहन में रहना चाहिए कि माह रमजान से भी हट के जो है वो शरीयत में रोजे मौजूद हैं कि जो बाज़ वक़्त इंसान के ऊपर वाजिब हो जाते हैं। उसमें से ये कफारा के जो रोजे हैं जो कत्ल की वजह से जो माँ के पेट में बच्चा होता है उससे सिक करवाने की वजह से वाजिब क्या हो जाया करते हैं। चौथी जो किस्म है यानी अभी कितनी होगी, यानी माह रमजान के रोजे हो गए, दूसरे नंबर पे माह रमजान के जो रोजे रह गए उनकी अदा करने के रोजे हो गए वाजिब, और तीसरे नंबर पे कफारे के रोजे हो गए। और कफारा में एक आप मजीद चीज ऐड कर लेंगे कि जरूरी नहीं है कि वो माह रमजान का कफारा हो, वो जो है वो कत्ल करने का जो कफारा होता है उसमें भी क्या जो रोजे आते हैं वो भी क्या वाजिब हुआ करते हैं। और चौथी जो किस्म है कि वो जो इंसान नजर मांगता है और या अल्लाह से आहद कर लेता है कि अगर ये मेरा काम हो गया तो मैं तेरी खातिर ऐ अल्लाह मैं जो है वो रोजे रखूंगा। तो नज़र में ये ज़रूरी होता है कि इंसान वो जुमला अपनी जबान से बोले और उसके अंदर लफ्ज़ से अल्लाह भी क्या बोले कि अगर मैं इम्तिहान में पास हो गया तो मैं अल्लाह की खातिर 2 रोजे रखूंगा, 3 रोजे रखूंगा। तो ये जो इंसान नज़र मांगता है तो ये नज़र की वजह से इंसान के ऊपर क्या रोज़ा वाजिब हो जाता है। शरायत वही रहेंगी कि नज़र की सारी शरायत यहाँ पे क्या होनी चाहिए पूरी होनी चाहिए। और पांचवी किस्म के वो रोजे भी वाजिब होते हैं कि जो इंसान किसी से इजारे पे लेता है। इजारे पे ये कंसेप्ट मौजूद है हमारे यहाँ कि कोई बंदा फौत हो गया है तो वो अगर अपने रोजे उसके वारिस उसके रोजे रखवाना चाहते हैं तो वो किसी को उजरत देकर यानी पैसा देकर उसके क्या रोजे रखवा सकते हैं। अब अगर किसी बंदे ने एग्रीमेंट कर लिया और पैसा ले लिया तो अब उसके ऊपर वो रोजे भी क्या हो जाते हैं वाजिब हो जाते हैं, उसे वो रखना पड़ते हैं। और इसी तरीके से कुछ एक मवारिद हैं कि जिसमें बड़े बेटे के ऊपर क्या है मरहूम के रोजे वाजिब होते हैं, और इंशाल्लाह इसका हम मुस्तकिल बाब रखेंगे कि जो मरहूमिन के रोजे वाजिब होते हैं उसका क्या फिदिया देना होता है या कफारा किस तरीके से देना होता है। ये कफारे की जब हम बहस शुरू करेंगे तो वहाँ से इन डिटेल क्या है इसकी बहस करेंगे। तो ये जो है वो 5-6 किस्में हो गई। और मिसाल के तौर पे एतकाफ, जब एतकाफ इंसान बैठता है तो पहले 2 दिन तो इंसान के पास ये ऑप्शन रहता है कि वो जब इसे ख़त्म करना चाहे तो वो चाहे, लेकिन जब तीसरा दिन शुरू हो जाता है तो फिर उसके ऊपर वाजिब होता है उसको मुकम्मल करना, और तीसरे दिन का जो रोज़ा होता है वो भी उसके ऊपर वाजिब हो जाता है। तो एतकाफ़ में तीसरे दिन का जो रोज़ा है यानी एतकाफ़ माह रमज़ान में है वो तो वाजह है कि माह रमज़ान की रोज़ा होगा। माह रमज़ान के अलावा मिसाल के तौर पर रजब में क्या लोग एतकाफ़ बैठते हैं, शाबान में क्या लोग एतकाफ़ बैठते हैं, तो वो जब एतकाफ़ बैठेंगे तो वो जो रोज़ा रखेंगे वो भी क्या हो जाएगा उनके ऊपर वाजिब हो जाएगा तीसरे दिन का फ़कत रोज़ा। इसके अलावा जो है वो हज में बाज़ का अगर एक इंसान कुर्बानी नहीं कर सकता या कुछ और मसाइल पेश आते हैं तो वहाँ पर भी कुछ क्या रोज़े इंसान के ऊपर क्या वाजिब होते हैं। तो ये 5-6 किस्में जो है वो आपके सामने मोटी मोटी रखनी ये हमारे जहन में होना चाहिए कि वाजिब रोज़े फ़कत इस्लाम में माह रमज़ान मुबारक के नहीं हैं बल्कि इसके अलावा भी क्या है बहुत सारे वाजिब रोज़े क्या हमारे पास मौजूद हैं। अच्छा ये क्या हो गया, ये वाजिब रोज़े हमारे सामने आ गए। इसके अलावा दूसरे नंबर पे हम अभी फहरिस्त देखते हैं कि हराम रोजे कौन से हैं कि जो शरीयत ने जो है वो हराम करार दिए हैं। ये पहले नंबर पे तो आपको पता होगा कि जो ईद के दिन का रोज़ा है चाहे जो है वो ईद कुर्बान हो या ईद फित्र हो, ईद के दिन का रोज़ा रखना ये क्या है हराम है। अगर कोई रोज़ा रखता है तो वो उसे गुनाह मिलेगा, ये नहीं है कि जो है वो आपके यहाँ के सवाब मिल जाएगा, ये हराम है शरीयत ने इसे क्या हराम करार दिया। इसी तरीके से एक और मसला पेश आता है कि जिसे फिक्र में जो है वो योम शक का रोज़ा कहते हैं। योम शक से मुराद ये होती है कि जब यकम माह रमज़ान के बारे में इंसान को कन्फर्म नहीं हो रहा होता कि पत्नी चांद जो है वो नज़र आया है या चांद नज़र नहीं आया। ये जो चांद के मसाइल हैं इसको भी इंशाल्लाह हम आखिर पे तकरीबन 2 या 3 दरस के ऊपर रखेंगे कि चांद साबित होने के क्या तरीके हैं और किस तरीके से इंसान के नज़दीक है वो चांद साबित होता है, और सैयद सिस्तानी दामुजुल आली के और बाकी फुकहा के इसमें क्या इख्तलाफी नज़रियात हैं कि बाज़ का ये सुनने में आता है कि ईरान में भी चांद हो गया है, खामनाई साहब की तरफ से ऐलान हो गया है, सैयद सिस्तानी की तरफ से ऐलान नहीं हुआ, तो वो क्या इख्तलाफात हैं वो हम थोड़े से डिस्कस करेंगे। और अगर इसमें आपकी दिलचस्पी रही और सवालों जवाब जाते रहे तो इंशाल्लाह इसको हम तफसील से भी क्या डिस्कस करेंगे ताकि ये चीज़ क्या हमारे गलती क्लियर हो कि जो आम तौर पर मौलाना हजरात के ऊपर भी एक तंज किया जाता है कि हमेशा इन्होंने जो है वो चांद के मसले को बड़ा ही गंभीर बना के रख दिया है, साइंस और टेक्नोलॉजी तरक्की कर गई है और अभी तक इनके जो है वो चांद नजर नहीं आता। बहरहाल तो जब चांद के बारे में शक हो कि माह रमजान की पहली तारीख हो गई है या नहीं हो गई या ये अभी शाबान की आखिरी जो है वो तारीख है, तो
इसे क्या कहते हैं, शक कहते हैं। तो योम शक क्या, अगर एक इंसान रोजा रखता है और नीयत ये रखता है कि ये मैं माह रमजान की यकम का रोजा रख रहा हूँ, तो ये रोजा भी उसके ऊपर रखना हराम होता है। लेकिन इसमें नीयत के ऊपर सारी बहस है कि अगर वो ये नीयत करेगा कि मैं माह रमजान की यकम का रोजा रख रहा हूँ, तो ये फिर हराम होगा, क्योंकि हम उसे कहेंगे कि जब माह रमजान की यकम साबित ही नहीं है तो आप कैसे नीयत कर रहे हैं। कह रहे हैं नहीं, ये मैं नीयत कर रहा हूँ। लेकिन अगर वो नीयत यूं करे कि नहीं, मैं अल्लाह की इताअत और अल्लाह की खुशनुदी के लिए रोजा रख रहा हूँ, अगर यकम रमजान होगी तो चले वो रमजान का हो जाएगा, यकम रमजान ना होगी तो चले वो मुस्तहब हो जाएगा, यूं करके उसका कंसेप्ट है अपने जहन में, तो फिर ये रोजा क्या होता है, हराम नहीं होता, बल्कि ऐसा रोजा रखना क्या होता है, सही होता है। और बाज़ बल्कि फुकहा ने इसको क्या मुस्तहब भी करार दिया है कि योम शक का रोजा इसी नीयत से रखें कि अगर जो है वो यकम माह रमजान होगी तो वो माह रमजान को हो जाएगा, यकम माह रमजान ना होगी तो क्या मुस्तहब रोजा हो जाएगा, यानी मुस्तहब की नीयत से रखें या माफी जमा की नीयत से रखें। तो ये नीयत की क्या है, बहस में भी हम इस चीज़ को क्या है डिस्कस करेंगे। अच्छा, ये क्या है, दो यानी तीन हराम रोजे हो गए ना, बल्कि दो हम बना लेते हैं कि ईद के जो ईद के दिन का रोजा हराम होता है, दो इसमें ईदें आती हैं, एक जो है वो ईद फितर आती है और एक क्या ईद कुर्बान आती है। और दूसरे नंबर पे हमारे पास क्या आ गया कि योम शक। योम शक से मुराद क्या है कि ये माह शाबान की आखिरी तारीख है, यकम माह रमजान की है। ये रोजा रखना कब हराम होता है कि इंसान ये नीयत रखे कि ये मैं जो है वो यकम माह रमजान का, पहली माह रमजान का रोजा रख, तो ये हराम हो जाएगा। इसी तरीके से एक और है जिसको रवायात में रोजा विसाल कहा गया है। विसाल और वसल का मतलब मिलना होता है। तो रोजा विसाल में क्या होता है कि इंसान जो है वो मगरिब के टाइम पे इफ्तार ना करे, खाए पिए नहीं, और वो ये नीयत रखे कि मैं ये रात का भी रोजा रख रहा हूँ और मैं अगली सहरी तक क्या रोजा रखूंगा। नहीं, अब रात का रोजा इस्लाम में नहीं है, लेकिन ये इंसान कहता है कि चले ये मैं डबल पैकेज कर, दिन को भी रोजा रखूंगा रात को भी रोजा रखूंगा। ठीक है, दिन का जो उसने रोजा रखा वो शाम को इफ्तार उसने नहीं किया, वो आगे तक क्या लेके चला गया और कहा कि जी मैं जो है वो सहरी तक क्या है अपने ये रोजा मुकम्मल करूंगा, या 2 दिन का वो मुसलसल रोजा रखता है 48 घंटे का। ठीक है, इस तरह के अगर कोई नीयत बंदा करता है कि मैं ये रोजा रख रहा हूँ, विसाल कर रहा हूँ, तो ये रोजा भी क्या होता है, हराम हो जाता है। यहाँ पे एक और नुकता वाजह रहे कि इफ्तारी ना करना और बात है और रोजे की नीयत रखना ये और बात है। ये चीजें बहुत सारी आगे जाके डिस्कस होंगे। एक बंदा जो है वो इफ्तार नहीं करता, यानी वो मगरिब का टाइम हो गया, नमाज वगैरह पढ़ी या नमाज नहीं पढ़ी, बस सो गया, इफ्तार नहीं किया और वो सो गया, फिर उसकी जो आंख है वो सुबह के टाइम पे खुली, सहरी के टाइम पे, यानी इफ्तार भी नहीं किया था, फर्ज करें कि उसका बीपी लो हो गया और वो सो गया, कुछ खाया पिया नहीं, दिल ही नहीं था खाने पीने का, पानी तक नहीं पिया। तो अब ये इस बंदे ने जो है वो रोजे की नीयत नहीं की हुई, बस इसने इफ्तार नहीं किया। इफ्तार ना करने की वजह से ये नहीं है कि उसका रोजा जो है वो विसाल का रोजा बन जाएगा और उसके ऊपर क्या हराम हो जाएगा। यानी ये हमारे यहाँ जो ये कंसेप्ट पाया जाता है, ये अहले सुन्नत की तरफ से आया है कि अगर जो है वो मगरिब के टाइम पे आप जो है वो रोजा नहीं रखेंगे। कि अगर आप जो है वो मगरिब के टाइम पे इफ्तार नहीं करेंगे और खाएं पिएंगे नहीं, तो आपका रोजा क्या हो जाएगा, हराम हो जाएगा और आप गुनाहगार हो जाएंगे या रोजा मकरूह हो जाएगा। ये उधर से कंसेप्ट है, हमारे पास जो मगरिब का टाइम हो जाता है तो खुद ब खुद रोजा क्या है, खत्म हो जाता है। ये नहीं है कि इंसान कहे कि मैं जरूर कोई चीज खाऊं पीऊंगा तब ही क्या रोजा खत्म होगा, वगरना खत्म नहीं रहेगा, जुड़ा रहेगा, और जब जुड़ा रहेगा तो ये आप अगर मैंने फर्ज करें सहरी तक कुछ नहीं खाया तो ये फिर विसाल का रोजा बन जाएगा जो कि हराम होता है, और अगर सहरी तक सहरी से पहले फर्ज करें कुछ खा लिया रात को 9-10 बजे तो ये क्या मकरूह हो जाएगा। नहीं, ऐसी हमारी फिक्र में ऐसी कोई बात नहीं है, यानी फिक्र अहले बैत में हमारे फुकहा ने ऐसी बात नहीं लिखी कि फौरन ही जो है वो मगरिब हो जाए तो खाना पीना वाजिब हो जाता है। नहीं, आप फकत ये रोजे की नीयत नहीं कर सकते, नीयत का तल्लुक इंसान के इरादे से है, इंसान ये नहीं सोच सकता कि मैं जो है वो रात का पैकेज और रात का रोजा भी कैसा रख रहा हूँ। ये क्या है, हराम रोजे में आ गया कि रोजा विसाल, यानी रात को भी रोजे की नीयत कर लें। ठीक है, अच्छा एक और रोजा है कि जिससे हम ये कहते हैं कि माह रमजान के अलावा जो मुस्तहब रोजा है, अगर वो बच्चे मुस्तहब रोजा रखते हैं वालदैन की इजाजत के बगैर, या जो बीवी है वो रोजा रखती है अपने शोहर की इजाजत के बगैर, तो ये भी क्या होता है, हराम होता है। तो इसमें यह है कि बीवी ने अगर मुस्तहब रोजा रखना है तो उसके लिए जरूरी है कि उसका शोहर जो है वो उसका हक जो है वो जाया ना होता हो। अगर शोहर का हक ज़ाया हो रहा है तो फिर ये रोज़ा रखना उसके लिए हराम हो जाएगा, यानी बातिल भी होगा और गुनाहगार भी होगी। और अगर शोहर ने उससे मना कर दिया कि तुमने मुस्तहब रोज़ा नहीं रखना, तो फिर भी सही सिस्तानी फरमाते हैं कि एहतियात वाजिब के तौर पे
उस खातून के लिए रोज़ा रखना क्या जायज़ नहीं होगा। और बच्चे के जो मामले में है कि जो मुसाहब रोज़ा इंसान रखता है और उससे वालदा मना कर रही है, जो वालिद उसे रोक रहे हैं, तो यहाँ पे एक मेयार ये दिया है कि अगर वालिदा और वालिद का रोकना इस कदर जो है वो शदीद हो कि अगर एक बच्चा वालिद की बात नहीं मानेगा या अपनी वालदा की बात नहीं मानेगा, तो उन्हें दिली तौर पर बड़ी तकलीफ पहुंचेगी, उन्हें अजियत होगी और वो बड़ी टेंशन में चले जाएंगे कि ये हमारा बच्चा खा पी नहीं रहा, अब उस वजह से वालदा ने खाना पीना छोड़ दिया, उसे भी कुछ अच्छा नहीं लग रहा। तो अगर इस तरह की कैफियत बन रही है कि वालिद या वालदा की बात ना मानने की वजह से उनको तकलीफ पहुंच रही है, जिस्मानी तकलीफ पहुंच रही है या जहनी तौर पर बहुत ज्यादा वो डिस्टर्बिंग का शिकार हो रहे हैं, तो वालदैन को तकलीफ पहुंचाना क्या जायज़ नहीं है। तो अगर वालिद और वालदा के मना करने की वजह से उनको तकलीफ पहुंचेगी और वो नफसियाती तौर पे उनके लिए मुश्किल होगा अपना दिन गुजारना जब उनके बच्चे ने रोजा रखा हुआ होगा, तो फिर वो बच्चे के ऊपर क्या रोजा रखना हराम हो जाएगा। लेकिन अगर ऐसा कोई इशू ना हो, बस वालदा ने रोक दिया, वालिद ने रोक दिया, वो अपने काम में मसरूफ हो जाएंगे, ये ऐसा नहीं है कि वो बाकायदा उन्हें तकलीफ होगी अगर ये रोजा रख ले और अजियत होगी, नहीं, वो ये कहेंगे कि भाई हमने कहा था रोजा नहीं रखना, फिर क्यों रखा, बस ये एतराज करेंगे वो, लेकिन ये नहीं है कि वो एक तकलीफ और दर्द की कैफियत में चले जाएं इसके रोजा रखने की वजह से, तो फिर इस सूरत में इसका रोजा हराम नहीं होगा, रोजा रखना क्या सही हो जाएगा। लेकिन बीवी के मसले में ऐसा नहीं है कि इंसान अगर बीवी जो है वो रोजा रखेगी तो उसका शोहर क्या तकलीफ में चला जाएगा, ये नहीं है। अगर शोहर का हक जाया होता है जो उसका बीवी से मतलूब होता है, तो फिर जो है वो बीवी रोजा नहीं रख सकती शोहर की इजाजत के बगैर, और अगर शोहर का हक जाया नहीं भी हो रहा लेकिन शोहर उसे मना कर रहा है, फिर भी सही स्थान पर मैं एहतियात वाजिब यह है कि बीवी रोजा नहीं रख सकती, चाहे उसमें शोहर का हक जाया होता हो या ना होता हो, शोहर को तकलीफ पहुंचती हो या तकलीफ ना पहुंचती हो, तो ये भी क्या है हराम रोजों की फहरिस्त में कैसे लिखा जाता है। इसी तरीके से एक और हराम रोजा ये है कि इंसान अगर रोजा रखता है तो उसे जो है उसकी मौत वाकई हो जाती है, यानी उसे इस चीज का खौफ और डर भी है कि मैं रोजा रखूंगा तो इससे मेरी मौत वाकई हो सकती है, ये रोजा रखना भी उसके ऊपर हराम होगा। यानी हम ये नहीं कहेंगे कि जो है वो इसने बड़ी शहादत की मौत हासिल कर ली और क्या बात है जी, इसने इतना लंबा जो है वो दिन था गर्मी का और इसने कहा कि जी माह रमजान का रोजा तो मैंने रखना है चाहे मैं मर जाऊं, ठीक है, वो चाहे ये मर जाए रोजा रखेगा तो ये रोजा इबादत नहीं होगा, बल्कि ये रोजा उसके ऊपर रखना क्या हराम हो जाएगा। तो ये इसे क्या कहते हैं, जरर कहते हैं, कौन सा जरर, जो इंसान को मौत तक ले जाए, तो ये वाला रोजा रखना हराम होता है। और इसी तरीके से वो जरर के जो मौत तक ना ले जाए लेकिन इंसान बहुत बड़ी क्या मुश्किल में गिरफ्तार हो जाएगा, कि जिसमें कहते हैं कि उसके आजाब में से कोई एक उज्व क्या है उसका जाया हो जाएगा, यानी उसका एक गुर्दा फेल हो जाएगा फर्ज करें, या जो है वो कोई आंखें उसकी चली जाएंगी, इस तरह का उसका इशू बन जाएगा, कि जिसे फिकी इस्तेलाह में जरर बलीग कहते हैं, तो ये भी क्या है उसके ऊपर रोजा रखना हराम हो जाएगा। तीसरा जो जरर है कि वैसे बुखार वगैरह हो जाएगा, कोई इस तरह का इशू बन जाएगा, इसमें रोजा उसका बातिल होता है, यानी अगर वो रोजा रखेगा तो वो रोजा सही नहीं होगा, कबूल नहीं होगा, लेकिन हराम नहीं होता, गुनाहगार इंसान नहीं होता। इस मसले को मैं दोबारा वाजे करता हूँ कि रोजे की वजह से जो इंसान के जिस्म के ऊपर जो नुकसान होते हैं और उसको जो जिस्मानी नुकसान पहुंचता है, जैसे फिक में जरर कहते हैं ज़ात के साथ, ये जरर जो है वो फिक में तीन किस्म का है। पहले नंबर पे जरर जिसे कुरान मजीद ने हलाकत से ताबीर किया, खुदकुशी जिसे कहते हैं, तो ये तो क्या हराम है, इंसान अपने आप को मार दे चाहे रोजा रखते हो तो चाहे किसी अच्छे नेक काम के जरिए से हो, तो ये हराम होता है। तब है वो जिहाद के एक मवारिद के जिसमें जरूरी होता है कि वो जिहाद करने के लिए जाए, चाहे उसे पता है कि मैं क्या यहाँ पे मर जाऊंगा, वो अलग बात है। जिहाद के अलावा की बात हो रही है, इंसान अगर इबादत करता है और इंसान पता है कि इस इबादत वजह से मेरी मौत वाकई हो जाएगी, तो ये क्या है जरर जो हलाकत तक पहुंचा दे, मौत तक पहुंचा दे, इस ये क्या होता है हराम होता है, यानी इसका इंसान इरतकाब नहीं कर सकता। दूसरे नंबर पे जरर की किस्म है जिसे जरर बलीग कहते हैं, जरर बलीग के फुकहा ये तारीफ करते हैं कि उसके जिस्म का कोई उज्व क्या हो जाएगा, जाया हो जाएगा, नाकारा हो जाएगा, पूरे इंसान अपने हाथ को काट दे, बाजू को काट दे, अपनी आंख को फोड़ के निकाल दे, तो ये भी उससे क्या इख्तियार नहीं दिया गया। और अगर रोजे की वजह से ये जरर बलीग आते हैं तो फिर भी रोजा रखना उसके ऊपर हराम होगा, यानी बाकायदा उसको गुनाह मिलेगा और उसे तो वो इस्तगफार करना पड़ेगी अपने गुनाह की माफी के लिए। तीसरे नंबर पे जो जरर आता है कि नहीं कोई उज्व वगैरह जाया नहीं होगा, कोई मौत का खतरा नहीं है, नहीं कि शदीद किस्म का बुखार हो जाएगा और इस तरह से फर्ज करें कोई शुगर के शुगर उसकी बढ़ जाएगी,
कोई और इस तरह के क्या है इशू हो सकता है, शुगर कम हो जाए कि प्रेशर कम हो सकता बन सकता है कि जिसमें वो दिल के बंद होने का खतरा ना होगा। दिल के बंद होने का खतरा है तो फिर तो वो दर वो हलाकत वाले में चला जाएगा जो कि हराम हो जाएगा, यानी थोड़ा बहुत जैसे कहते हैं बीमारी भी लगती है, थोड़ा बहुत उसकी सेहत के ऊपर असर पड़ेगा। ये जो थोड़ा बहुत उसकी सेहत के ऊपर असर पड़ता है इसकी वजह से रोज़ा बातिल हो जाएगा, रोज़ा उसका जो है वो सही नहीं होगा, उसे दोबारा क्या रोज़ा रखना पड़ेगा, लेकिन उसकी वजह से इंसान गुनाहगार नहीं होगा, इंसान को गुनाह भी मिले और इंसान क्या तौबा करने की तरफ भी जाए। तो जब हम ये गुफ्तगू करेंगे कि कौन से लोग ऐसे हैं कि जिनके ऊपर जो है वो रोज़ा रखना जो है वो बातिल होता है, या अगर वो रोज़ा रखें भी सही तो रोज़ा उनका सही भी नहीं होता, उनमें से एक ये बंदा भी हम डिस्कस करेंगे कि जो रोज़ा रखता है और उसे बुखार हो जाता है शदीद किस्म का, ये वो बंदा है कि जिसका रोज़ा सही नहीं होता, लेकिन ये हम नहीं कहते कि उसका रोज़ा क्या होता है हराम भी। तो ये हराम रोजे क्या है, 5-6 मैंने आपके सामने क्या जिक्र किए मोटे मोटे, कि जिसमें अगर दोबारा दोहरा तो ईदैन का रोजा हो गया और यौम शक का रोजा हो गया अगर वो नियत कहे या कम रमजान की करे, विसाल का रोजा हो गया कि 3 मैं रात को भी है वो रोजे का पैकेज लगाऊंगा रोजे की नियत पे रहूंगा, इसी तरीके से बीवी का मुस्तहब रोजा रखना या ऐसा वाजिब रोजा रखना जो मुअय्यन नहीं है किसी दिन के अंदर, जैसे नजर होती है तो एक रोजा रखूंगी तो वो मुअय्यन नहीं किया दिन, वो अगर शोहर की इजाजत के बगैर है शोहर उसे रोक देता है या उसके हक जो है उससे ज्यादा होगा शोहर का, तो ये रोजा भी क्या होता है हराम होता है रखना। और बच्चे का रोजा वालदैन की इजाजत के बगैर, चाहे बच्चा बड़ा हो बालिग हो, फिर भी वालदैन की इजाजत के बगैर अगर वो मुस्तहब रोजा रख रहा है और वालिद को अजियत और तकलीफ पहुंच रही है, वालदा को टेंशन हो रही है शदीद किस्म की इसके रोजा रखने की वजह से, तो ये रोजा रखना भी इसके ऊपर हराम होता है, यानी बाकायदा से गुनाह मिलता है इस रोजे का। और इसी तरीके से अभी बताया कि एक ऐसा जरर के जो हलाकत तक हो या जरर बलीग हो जिस्मानी अजाद आया हो जाता, ये वाला जो नुकसान जिस रोजे की वजह से होता है वो रोजा भी फिक्र में क्या होता है हराम होता है कि बाकायदा उससे गुनाह होता है। लेकिन अगर जरर बलीग नहीं है जरर बसीत है तो वो हराम नहीं होता लेकिन रोजा बातिल होता है, उसमें भी क्या है रोजा इंसान का बातिल कहलाता है। तो ये हमारे सामने क्या है वाजिब रोजे और हराम रोजे आ गए। अभी आ जाते हैं मकरूह और मुस्तहब रोजों में। मकरूह रोजे जो है वो मशहूर है, जैसे कि यौम आशूर का जो रोजा है, 10वीं के जो दिन का रोजा है ये मकरूह है। मकरूह का इबादत में ये मतलब होता है कि अगर आप वो मकरूह काम करते हैं तो उसका सवाब बहुत थोड़ा मिलता है, यानी वो इबादत भी है और मकरूह भी है, क्या मतलब, यानी उसका सवाब बहुत थोड़ा हो जाएगा। तो अगर माहे मुहर्रम अल हराम में 10वीं का कोई रोजा रखता है तो ये अक्सर हमारे फुकहा के मुताबिक हराम नहीं है, ये मकरूह है, मकरूह है यानी बहुत ही इसका थोड़ा सवाब मिलेगा। तो रोजे की नियत किए बगैर वहाँ पे यह है कि असर के रोज तक खाने पीने से इंसान परहेज करे, खुद को रोक के रखे और असर पे क्या है फाका करे, तो ये क्या है मुस्ताबात में से है, ना कि जो है वो रोजे की नियत कर, रोजे की नियत कर लेंगे तो ये फिर करात की तरफ और मकरूह में इंसान चला जाएगा। और इसी तरीके से अरफा के दिन की दुआ होती है, दुआ इमाम हुसैन है, बड़ी लंबी क्या है दुआ है, उस दुआ